हेलो तो दोस्तों, एक कुत्ता नदी में डूब रहा होता है और वह चिल्लाने लगता है। तभी एक प्यारा सा खरगोश कर उसको बचाने के लिए जाता है और खरगोश उस बेचारे कुत्ते को बचा लेता है। फिर दोनों एक साथ हंसी खुशी रहने लगते हैं। तभी एक शिकारी आता है और खरगोश को पकड़कर ले जाता है। फिर कुत्ता पुलिस को अपने साथ लेकर आ जाता है और पुलिस वाला उसकी मदद शिकारी को पकड़ने के लिए करता है और पुलिस वाला उस शिकारी को पकड़ लेता है और उस शिकारी को अपने साथ ले जाता है और खरगोश और कुत्ता एक दूसरे के गले मिलते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।